वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों गाड़ी है मेरे पास हीरो होंडा की ग्लैमर। और दोस्तों गाड़ी में प्रॉब्लम ये था कि गाड़ी के इंजन से साउंड आ रही थी किट किट टाइप की। तो हमने वॉल को वगैरह चेक किया तो वॉल का तो दोस्तों साउंड नहीं था। उसके बाद दोस्तों बारी थी टाइमिंग चेन की। तो दोस्तों मैंने जस्ट चेकिंग के लिए टेंशनर खोला तो ये था इसका टेंशनर, जो कि टाइमिंग चेन को प्रेस करके रखता है। और इसके अंदर दोस्तों ये जो है पार्ट है ब्रोकन है, यानी कि टूट चुका है। ये देख सकते हैं यहाँ पे अंदर में दोस्तों ब्रोकन है। यहाँ पे जो स्क्रू घूमता है ये स्क्रू को भी लगाने नहीं मिल रहा है और ये पूरा प्ले हो चुका है इसमें, ये देखिए। और इसी रीज़न से जो है गाड़ी में से साउंड आ रही थी। तो अभी मैंने इसमें लगा डाला, लेकिन कस्टमर दोस्तों चाबी यहाँ पे रखना भूल गया, लेके गया। नहीं तो मैंने अभी आपको स्टार्ट भी करके दिखाया होता, लेकिन साउंड जो है वो पूरी प्रॉपर हो गई। तो दोस्तों ये मैंने प्रिकॉल कंपनी का यूज़ किया उसमें, और इसका जो पहले वाला था ये एडविक का था। तो प्रिकॉल दोस्तों ओरिजिनल जीनियन कंपनी है, तो हमने उसका डाला है और गाड़ी की प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कर दिया है। सो फ्रेंड्स, आपके भी साथ अगर ऐसी कोई दिक्कत होती है तो एक बार इन सारी चीज़ों को अच्छे से चेकआउट कर लेना। हो सकता है टाइमिंग चेन ब्रोकन हो, या टाइमिंग चेन का गाइड दोस्तों ब्रोकन हो, या फिर ये टेंशनर का साउंड हो। तो साउंड को आपको सबसे पहले पहचानना है, देन उसके बाद जो है वो जो आगे का स्टेप लेना है। ये देखिए दोस्तों, ये साउंड ये आपको सुनाई दे रही होगी, यही साउंड में दिक्कत थी दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और यूट्यूब चैनल फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोज़ रिलेटेड बाइक्स एंड स्कूटर्स। सो टेक केयर एंड बाय बाय।